बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तुसीं देख रहे हो आल व्हीकल्स इन्फॉर्मेशन यूट्यूब चैनल। तो एक्सीवेटर अज तुहाडे वास्ते लैके पहले तुसीं जितने भी देखे होणगे वो ट्रालियां लैके जाते हैं, लेकिन इन्हां दे नाल टोटली ट्रक ए वाले लोड करके ये सारे ही लैके जाते हैं। तो तुहाडे जिहड़े ड्राइवर हजरात आ एक्सीवेटर दे उन्हां नाल भी गल करवावांगे। तो पूरी इन्फॉर्मेशन जानने वास्ते वीडियो नूं पूरा देखियो, तो भरते भी दिखावांगे किन्ने बाकट पैंदे आ, पूरी इन्फॉर्मेशन दांगे। तो भाइया ने टोटल क्रेन किन्ने की आती है? 60 लाख की। हाँ जी, यह तुहाडे सामने नज़र आ रही जी दोस्तों, यह बाकट है ये 60 लाख रुपए की। तो यह बाकट का भी कोई फर्क होंदा वड्डे निक्के दा इन्हां दा? अच्छा, यानी कि ये वड्डा फुल वड्डा। तो यह किन्ने दी ट्राली सिੱਟਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? तकरीबन 3000 रुपए का। 3000 रुपए की ट्राली सिੱਟ रहे हो। तो आ बाकट किन्ने पैंदे एक ट्रक च? 24 पैंदे ने। 24 भर के पाओगे तो एक ट्रक भर जाएगा। दोस्तों, यह तुहाडे सामने ट्रक नज़र आ रहा है, ये बाकट 24 पाएंगे तो एक ट्रक भर जाएगा। तो एक घंटे च कितना तेल खा जाती है तकरीबन? घंटे ने चलाई तो फिर पता चलता है डंपर से चलाई दी, घंटे ने घट चलाई। अंदाजा कोई माड़ा मोटा? खा जाती 8 लीटर। 8 लीटर एक घंटे दे विच। ते किन्ने मिनटां च तुसीं आ भर दिंदे हो? 4 मिनट 5 मिनट बाद। 4 तो 5 मिनट दे विच भर दिंदे ने। ते किन्ना एक्सपीरियंस हो गया चलाण दा ही तुहानूं? 10 11 साल। 10 तो 11 साल। ते इहदे इंजन किन्ने सिलेंडर हुंदा? 6 सिलेंडर। 6 सिलेंडर इंजन आ। ते इहदी पावर कितनी हुंदी इंजन दी? MP 11 का इंजन है। हाँ जी, सीजो का रखा है जी। सीजो का। ठीक, बहुत शुक्रिया सर, करो काम शुरू जी।